बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आँखों सुनते कानों मोहम्मद कासिम का सलाम हो। आज 5 जनवरी 2022 की पहली तेज़ बारिश का आपको नज़ारा कराऊँ। ये देखिए कितनी फास्ट बारिश हो रही है। मैं छतरी लेके छत पे खड़ा हूँ। ये देखिए बहुत सुहाना मौसम, ठंडी हवाएं चल रही हैं, बहुत मज़ा आ रहा है। सर्दी भी ज़रूर पड़ा है। ये देखिए जी बहुत तेज़ बारिश हो रही है, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं। तकरीबन कल की बारिश शुरू है। के साथ मैं अपने गांव का थोड़ा शॉर्ट सा मंजर दिखा रहा हूँ। ये कितनी फास्ट बारिश है। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। आप भी इंजॉय करें, हम भी इंजॉय कर रहे हैं बारिश में। मूसलाधार बहुत तेज़ बारिश। ये देखिए कितनी स्पीड से बारिश है। ये देखिए बच्चा बारिश में भीग रहा है। कितना खूबसूरत बच्चा, प्यारा सा क्यूट सा बच्चा। आ गया। ये चाइनीज बच्चा है, चाइनीज। इतनी सर्दी है जी। ये बच्चे बच्चे की बाहर दुकान है, दुकान के बाहर बैठ के अपने हाथ गर्म कर रहा है। वो इतना सियाना है, इसको पता ऊपर बारिश हो रही है, नीचे से आग जलाई हुई है। ये देखो बच्चा, वो तनहा जो तनहा है वो शर्मा रहा है जैसे लड़की शर्माती है। वो देखिए जी कितना खूबसूरत सुहाना मौसम, बारिश जोरों पर है। वो बच्चा भीग रहा है, उसको पता नहीं चल रहा बारिश इतनी हो रही है। ये देखिए ये बच्चा कितना खूबसूरत है, ये शर्मा रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तब तक के लिए ये नई वीडियो के साथ मिलते हैं।
अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।